नवरात्रि में बड़ी जोर से जय माता दी की आवाज आई, लेकिन वृद्धाश्रम में फिर किसकी मां आई? यदि हम अपने मन में प्रत्येक मां के प्रति, स्त्री के प्रति सच्चा भाव और पवित्र भाव नहीं रख पाते हैं तो हमारी दुर्गा पूजा व्यर्थ है। आपके मन में जब तक किसी भी स्त्री के प्रति कुभावना है तब तक आप भगवती की कृपा से वंचित ही रहेंगे। हमारा भारत तो यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, जहां नारियों की पूजा होती, देवताओं का वहीं वास होता।